नमस्कार, डे न्यूज में आपका स्वागत है। तिरुवनंतपुरम में होने वाले तीसरे और अंतिम टी20 मैच पे बादलों का साया पड़ गया है। जी आपको बता दें कि तीसरा टी20 मैच इसलिए भी महत्वपूर्ण है कि इस पूरे सीरीज में दोनों ही टीमें एक एक मैच जीत के बराबरी में हैं। ऐसे में ये मैच बनेगा फाइनल कि कौन जीतेगा ये सीरीज। और भारतीय टीम के लिए तो ये पहला मौका होगा कि न्यूजीलैंड को हरा के सीरीज अपने कब्जे में कर सके, क्योंकि इससे पहले कोई भी टी20 सीरीज न्यूजीलैंड के खिलाफ भारतीय टीम नहीं जीत पाई है। लेकिन ऐसा लग रहा है कि बादलों को और भगवान को ये मैच मंजूर नहीं है और भारतीय टीम और ऑस्ट्रेलिया टीम की तरफ पिछली बार जैसे टी20 का तीसरा फाइनल मैच भी रद्द हुआ था, वैसे संभावनाएं बन रही हैं कि हो सकता है तिरुवनंतपुरम में होने वाला ये टी20 मैच भी बारिश की भेंट चढ़ जाए। अब हमें उम्मीद और मनोकामना यही करनी चाहिए कि भगवान तू थम जा ताकि ये मैच हो सके।